अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुश्ताक ऑटो सर्विस। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि बाइक का मुकम्मल काम करने के बाद हेड में वाल गाइड वगैरह आपने लगवा लिए हैं, सारा काम कर लिया है, लेकिन फिर भी बार बार टैपेट जो है लूज़ हो जाते हैं, या तो टैपेट की आवाज़ आती है या बार बार लूज़ होने का मसला आ रहा होता है। तो हमारे पास एक बाइक है, उसमें भी यही मसला है, तो उसमें उसके अलावा और क्या मसला हो सकता है, ये चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो आइए यहाँ पे चेक कर लेते हैं। देखें, जब भी हम किसी बाइक का हेड सिलेंडर का रिंग पिस्टन वगैरह का काम कर रहे होते हैं, उसमें सबसे पहले क्या चीज़ चेक करनी होती है कि उसका पिस्टन जो है वो सीज़ ना हुआ हो। अगर पिस्टन सीज़ हुआ रहेगा तो उसमें से टैपेट की टिक टिक की आवाज़ आती रहेगी। एक तो सबसे पहले ये चीज़ है। दूसरी ये है कि इसके जो वाल होते हैं ना, या तो गाइडों के अंदर लूज़ हो जाते हैं, या फिर गाइड भी नए लगवा दिए हैं, वाल भी नए डाल दिए हैं, उसके बाद भी अगर टैपेट लूज़ हो रहे हैं, बार बार टिक टिक की आवाज़ आ जाती है, तो फिर इसमें ये टैपेट जो वाल होता है, ये वाल ऊपर से बैठ जाता है, यानी लो क्वालिटी वाल होने की वजह से ऊपर से बैठ जाता है, जिसकी वजह से ये बार बार लूज़ हो जाते हैं। उसके अलावा एक मसला ये भी होता है कि इसमें ये जो टैपेट स्क्रू होते हैं ना, ये भी बाज़ औक़ात घिस जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी बाइक में टैपेट लूज़ होने की टिक टिक की आवाज़ आने लग जाती है। ये सारी चीज़ें ठीक हैं, आपने ये सारी चीज़ें मुकम्मल कर ली हैं, तो ये जो इनके बाद भी अगर कोई मसला आ सकता है तो क्या है कि मैं आपको दिखाता हूँ। वो ये है कि इसमें ये जो रॉकर पिन होते हैं ना, ये रॉकर पिन जो है कट जाते हैं। तो ये देखें, ये जो बाइक है हमारे पास, इसकी ये रॉकर पिन जो है कट चुकी है। रॉकर पिन कटने से क्या होता है कि ये बार बार जो है घिसेगा और टैपेट सेट करेंगे आप, और ये लूज़ होता रहेगा, घिसता रहेगा। तो मैं यहाँ पे आपको चेक करवा देता हूँ। देखें इसमें कितनी लूजिंग आ जाती है। ये देख काफ़ी लूजिंग है यहाँ पे, ये यहाँ से कटता रहता है, जिसकी वजह से हमारी बाइक में टैपेट की साउंड कभी ठीक नहीं हो पाती है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि ये रॉकर पिन चेंज कर दें और रॉकर चेक कर लेने हैं। रॉकर अगर यहाँ से कट जाएँ या केम शाफ्ट जो है यहाँ से कट जाए, तो उसकी वजह से भी ये मसला आता है। तो ये यहाँ पे हमारे रॉकर भी बिल्कुल ठीक है और केम शाफ्ट भी बिल्कुल ठीक है। मसला इसमें सिर्फ है यहाँ पे रॉकर पिन्स का। ये रॉकर पिन जो हैं यहाँ पे कटे हुए हैं, घिस चुके हैं, तो हमने ये रॉकर पिन जो है नए लगा देने हैं। रॉकर पिन आप किसी अच्छी कंपनी के लगा लें, जैसा कि हमारे पास यहाँ पे क्राउन के रॉकर पिन हैं, बिल्कुल सस्ते, हर जगह बआसानी आपको मिल जाते हैं। तो हम ये लगा देंगे और इनको फ़िट करने का तरीका भी आपको बता देता हूँ। बिल्कुल आसान है, और एक चीज़ का ख़ास इसमें ख्याल रखना है, जो आपने रॉकर पिन लगाते वक्त जिस चीज़ का ख्याल रखना है, वो ख़ास चीज़ ये है कि इसमें एक साइड पे चूड़ी होती है रॉकर पिन में, और एक साइड पे चूड़ी नहीं होती। तो बोल्ट लगा के चेक कर लें, इस तरह बोल्ट लगा के चेक करें। चूड़ी वाला हिस्सा जो है हमने बाहर की तरफ लगाना है, तो ये काम हमने करना है। तो अब हम इसमें केम शाफ्ट जो है ये लगा लेते हैं। केम शाफ्ट को हेड में लगाना है, बिल्कुल आसानी से लगा लें, इसमें ज़्यादा चोट वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। जब आप इसको सेंटर में कर देंगे तो ये बिल्कुल आराम से बैठ जाती है। हल्की सी यहाँ ये बराबर ये जो टेक है, इस टेक के बराबर इसको हमने रखना है। इसको बराबर रखने के बाद अब हमने इसके रॉकर जो है वो लगा लेने हैं। तो इस तरह पहले रॉकर बिठा लें। रॉकर बिठाने के बाद हल्का सा ऑयल लगा लें। यहाँ पे पिन में ऑयल लगाने के साथ फिर हमने इसको इसके अंदर लगाना है। हल्का सा ऑयल लग जाएगा तो ज़रा इसमें यह है कि लुब्रिकेशन पहले से जो है इसको मिल जाएगी। थोड़ा सा टैपेट जो है लूज़ करना पड़ेगा हल्का सा। उसके बाद यहाँ पे ऑयल लगा लें, थोड़ा सा ऑयल लगा के बड़ी आसानी के साथ ये जो है रॉकर पिन लग जाती है। अभी टैपेट की एडजस्टमेंट आपने बाद में कर लेनी है। ये भी चूड़ी वाला हिस्सा आपने उसी तरह बाहर की तरफ रखना है। चूड़ी वाला हिस्सा इस तरह बोल्ट लगा लेना पहले से, और हल्का सा ऑयल लगा दें। ऑयल तो स्टार्ट करने से भी पहुंच जाएगा, लेकिन थोड़ी देर लग जाती है उसमें। तो इस तरह अगर हम पहले लगा देंगे तो कोई मसला नहीं रहेगा। बस इस तरह ये फिटिंग है इनकी। अभी ये यहाँ पे हमारी केम शाफ्ट टॉप पोजीशन पे, अगर आप इसी तरह टैपेट एडजस्ट करना चाहते हैं
तो 0.05 नंबर की गेज से ये टैपेड एडजस्ट कर लें, वरना तो टाइमिंग चेन वगैरह जब इस पर हम लगाएंगे, केम स्प्रॉकेट लगाएंगे, तो उसके बाद सही जो है इसकी एडजस्टमेंट होगी। तो इसकी पैकिंग लगानी है। पैकिंग में ये 2 सुराख होते हैं, तंग साइज़ का है, खुले साइज़ का। तो खुले साइज़ का सुराख जो इस साइड पे रखना है, यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको लगा के और आसानी से फ़िट करना है। चोट वगैरह लगाने से गुरेज करनी है। बिल्कुल प्यारे अंदाज में जो है आप इसको फ़िट करेंगे। आठ नंबर के टी हैंडल से आपने इसको फ़िट कर लेना है, बोल्ट टाइट कर लेना है। तो यही तरीका है जिससे आप जो है अपनी बाइक के जो टैपेड लूज़ होने की आवाज़ है या टैपेड बार बार लूज़ होने की जो प्रॉब्लम है उसे हल कर सकते हैं। यानी आपने स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करना है। कोई चीज़ जो है एक भी कमज़ोर हो या छोटा सा कोई भी एक पुर्ज़ा ख़राब हो, जिस तरह ये पुर्ज़ा ख़राब है, तो इसकी वजह से हमारी बाइक में ये मसला आया है। तो ये हमने जो है इस तरह का चीज़ जो है नहीं छोड़नी है। बिल्कुल भी जब भी काम करेंगे इसको क्लियर करके फ़िट करेंगे, तो इंशाल्लाह हमारी बाइक में इस किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और बाइक साउंड के साथ साथ जो है इंजन जो है बिल्कुल स्मूथ चलता है इसका। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।